अगर आपकी स्टीयरिंग असेंबली में आवाज़ आ रही है और आप उस आवाज़ को ख़त्म करना चाहते हैं इस तरीके से, तो आपको जो है इस तरीके से जो है आपको डंपर एडजस्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको ये स्पेशल टूल की मदद से जो है आपको ये नट लूज़ करना पड़ेगा, और नट लूज़ करने के बाद जो है इस तरीके से आपको जो है टाइट करना पड़ेगा वहाँ से, कि जो है स्टीयरिंग हार्ड ना हो सके। तो आपको जो है प्रॉपर ध्यान रखना पड़ेगा इस तरीके से कि जो आपका स्टीयरिंग जो है टाइट ना हो जाए। तो आपको जो है हल्का ही टाइट रखना है, जिसके वजह से आपका जो है स्टीयरिंग की जो है आवाज़ ख़त्म हो जाए और स्टीयरिंग हार्ड भी ना हो। तो आपको इस चीज़ों का सबसे पहले ध्यान रखना पड़ेगा। तो आपके पास जो है स्पेशल टूल होना ज़रूरी है, तब आप जो है स्टीयरिंग असेंबली का जो है आवाज़ ख़त्म करना चाहेंगे। तो इस तरीके से हमने जो है स्पेशल टूल की मदद से जो है स्टीयरिंग की जो है आवाज़ को ख़त्म कर दिया, और हमारी गाड़ी की जो है बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो अगर आप भी करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं।